एक बार एक टाइगर अपने शिकार की तलाश में इधर उधर घूम रहा होता है। तभी अचानक से उसके पैर में कांटा चुभता है और बेचारा दर्द से कांपने भी लगता है। तभी एक आदमी अपने घर की ओर जा रहा होता है। उसे टाइगर की चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है। फिर वह आदमी टाइगर को चुपके से देखता है और डर भी जाता है और काफी हिम्मत जुटाने के बाद फाइनली टाइगर के पेट से कांटा निकाल देता है और टाइगर भी उससे बहुत प्यार करने लगता है। फिर गाँव में एक बड़े से मेले का आयोजन होता है। वे उस घायल शेर को उठाकर लेके चले जाते हैं। फिर अगले दिन उस गेम की शुरुआत होती है। जिसने जान बचाई उस आदमी को पिंजरे में बंद कर दिया जाता है, मगर जानवर भी किसी का एहसास नहीं भूलते। वह टाइगर उस आदमी को पहचान लेता है और इनकी दोस्ती और अधिक गहरी हो जाती है। क्या आपने किसी जानवर की जान बताई? हमें कमेंट में जरूर से बताएं।